अस्सलाम वालेकुम एवरीवन गाइस। आज सुबह का ये ब्रेकफास्ट है। ब्रेकफास्ट पार्सल आया था। ये देखिए, ये चिकन है और इसमें चीज़ डाल रहे हैं समून ब्रेड में। ये देखिए, ये ब्रेड है, इसमें चिकन और फ्रेंच फ्राई है, सब डाल के बनाया है। और इसमें चीज़ और लेटूस। देखिए, ये बन के रेडी हो गया। इसको थोड़ा ग्रिल करेंगे अभी।